तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मुकेश 387 पर। तो दोस्तों, मैंने कि जैसे बताया कि पिछली वीडियो में जो गेम था द रियल गैंगस्टर की, मैं आपके लिए एक न्यू गेम लेके आऊँगा। तो मुझे थोड़ा ये गेम अच्छा लगा तो मैंने ये गेम डाउनलोड करा और मैंने ये वाला डाउन गेम खेला तो मुझे देखो कितना बढ़िया लगा। तो दोस्तों, हम गेम को प्ले करते हैं, गेम के मज़े लीजिए। तो दोस्तों, प्ले करने के लिए रेड वाला बटन दबा दिया हमने। अब मतलब इसमें ये गाड़ी चॉइस करनी है तो हमें गाड़ी ओ भाई 200 रुपये है। तो हमें नहीं, हमें ये गाड़ी थोड़ी बेटर लगी तो हमें ये हमने स्टार्ट कर दिया। तो हमें लोडिंग वाला खेलना है तो हमने इस पर क्लिक कर दिया, चालू करा। तो दोस्तों, हमें ये मतलब ये सामान जो दिख रहा है ना, ये सब लोडिंग करने के लिए है। तो दोस्तों, आपको जो सामान लोडिंग करना है वो कर सकते हो। तो मैं फ़िलहाल मैं करता हूँ इस बॉक्स को। तो हमने ये बॉक्स कर दिया है तो आप गेम डाउनलोडिंग पर लग गया है। ये लो दोस्तों, गेम डाउनलोडिंग हो चुका है। अब हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों भाई, मुझसे इस गेम में सबसे बेटर पता क्या लगा भाई, ये जो ट्रक है ना भाई, क्या खतरनाक ट्रक लग रहा है भाई, देखो। और दोस्तों, जरा इसका नंबर देखो, इस नंबर को नोट कर लो, मुझे कमेंट में बताना कि ये नंबर किस जगह का है। तो दोस्तों, आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, हम लोडिंग करते हैं इस गेम गेम में। लोडिंग करना होता है तो हम डिब्बे को लोडिंग करते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं आपको गेम लोडिंग करने के बाद। तो दोस्तों देखो, ये हमने चुका लिया है फर्स्ट डिब्बा। तो इस डिब्बे को हमें आगे करना है तो हमने ये ऊपर करा। अब ये हमें आगे करना है, अब हमने ये ऊपर कर दिया। अब भाई इस ट्रक में लोडिंग करना है भाई। दोस्तों, आप देख सकते हैं कितना कठिन काम है। तो हम इस डिब्बे को छोड़ते हैं। यस। तो दोस्तों, हमने फर्स्ट डिब्बा इसमें डाल दिया है। अब सेकंड डिब्बा डालते हैं इसमें। तो दोस्तों, गेम में मज़े आ रहे हैं। गेम तुम्हें अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलती हैं डिब्बा लोडिंग करने के बाद। तो दोस्तों, हमने देखा कि हमने इस दूसरे डिब्बे को भी डाल दिया है तो हम ट्रक को आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, मैं स्टार्ट करता हूँ, देखिए। तो दोस्तों, मैंने ये गेम स्टार्ट कर दिया है। वह मैं इस ट्रक को उस जगह पे ले जाना है, पार्किंग एरिया में, जहाँ पे ये सामान जाना है। तो दोस्तों, मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करते हुए ट्रक को आगे बढ़ाता हूँ। दोस्तों देखो, इसमें लाइट भी कैसे जलती हैं, देखो दोस्तों, ये लाइट का ऑप्शन है, देखो भाई, हर फैसिलिटी है। हॉर्न देखो, हॉर्न हॉर्न है ये है भाई। फ्लैश बंद कर दिया, गेम को आगे बढ़ाते हैं, देखते रहिए। दोस्तों देखो, मैं इस खेत के ऊपर से निकालने वाला हूँ, देखते रहो। ओ भाई, इस ट्रक में इतना लोड लग रहा है ना भाई, मतलब बहुत स्लो चल रहा है, ये तेज़ नहीं भाग रहा क्योंकि इसमें लोडिंग सामान हुआ पड़ा है। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं इसके पार्किंग एरिए पे। हमें थोड़ा पीछे लेना है ये, क्योंकि हम थोड़ा गलत जगह पे आ गए हैं। तो दोस्तों, ये जो पार्किंग दिखा हुआ है वहीं हमें पहुंचाना है इसको। तो देखा दोस्तों, मैंने गेम पार कर लिया है। अगर ये आपको गेम अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय, मिलती है नेक्स्ट वीडियो में।